तो दोस्तों ये आप देख रहे होंगे, ये आप छोटी छोटी कीड़े देख रहे होंगे, ये परिंदों में हो जाती है जहाँ बहुत ज्यादा परिंदे रखते हैं ना, जैसे जुएं वगैरह होते हैं। तो ये दोस्तों इसका इलाज है मेरे पास। ये जब आप गर्मी के अंदर हो भी जाता है, वैसे भी जब हवा ना लगे जुएं पैदा हो जाती है, तो इसका इलाज सिर्फ यही है, ये कुकर्स पाउडर है, सफाई करके आपने हर हफ्ते के बाद ये डाल देना है। गर्मियों में 3 हफ्ते लगातार डालना है। आपके जितने भी परिंदे हैं, अब देखें मैंने हर जगह छिड़का हुआ है, देखें ये कुकर्स पाउडर छिड़का हुआ है, मैंने इधर भी छिड़का हुआ है, सफाई करके इधर भी छिड़का हुआ है। उनकी मट्टी में मैंने सारा मिला दिया है, वो खेलेंगे, उनके जिस्म में भी जाएगा सब कुछ, ठीक है, और मट्टी में भी जो जुएं वगैरह है वो खत्म हो जाएंगे। तो इनके भी मैं परों वगैरह के अंदर डाल दूंगा, सब छिड़क दूंगा, ताकि इनके अंदर भी जो जुएं वगैरह वो खत्म हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको देनी थी, मैंने सोचा क्यों ना आपको बता दूं। ये कुकर्स पाउडर है, बहुत आसानी से मिल जाता है हर दुकान से, तो ये ट्राई करें और मुझे बताएं कमेंट करके आपको क्या फायदा हुआ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।